हेलो दोस्तों, बाइक मैकेनिक राइडर चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, कुणाल राठौड़ नाम का एक सब्सक्राइबर है, कुणाल राठौड़। उन्होंने कमेंट किया, उनकी स्प्लेंडर प्लस बाइक है, स्प्लेंडर प्लस, जैसे अपनी पैशन प्लस है, स्प्लेंडर प्लस बाइक है। जब भी वो क्लच दबाते हैं तो आवाज आ जाता है, लेकिन बाइक जगह पर खड़ी है, बाइक स्टार्ट नहीं है, जगह पर खड़ी है, उस समय क्लच दबाते उस समय उनकी बाइक में आवाज आ जाता है, क्लच का आवाज आ जाता है, क्लच का। तो दोस्तों, इसके बारे में हम लोग जानकारी लेने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, क्लच में कब आवाज आ सकता है? जब वो ज़्यादा फिटिंग हुआ रहेगा तभी आवाज आया रहेगा। ये माइनर प्रॉब्लम है, कुछ बड़ा प्रॉब्लम नहीं है। आपके बाइक का क्लच डलवा के 1 साल 2 साल ऐसा कुछ हुआ होगा, या बारिश का सीज़न अभी अभी ख़त्म हो गया, तो बारिश में भी क्या होता है, ज़्यादा करके बारिश पाइप के अंदर, केबल के अंदर जाने के वजह से जाम हो जाता है। जो ब्लैक कलर का केबल होता और जो तार होती है उसके अंदर, इसमें घर्षण ज़्यादा होता है, टाइट हो जाता है, जाम हो जाता है। कुछ कारणों की वजह से, ज़्यादा दिन होने की वजह से भी ये प्रॉब्लम आ जाता है। अगर आप इसे रिप्लेस करते तो आपका प्रॉब्लम में सॉल्व हो जाएगा। तो मैं, क्योंकि आप लोगों ने कमेंट वही हिसाब से किया, आपको रिप्लेस करना पड़ेगा जो क्लच केबल है उसको, क्योंकि आपने कमेंट में कहा है कि बाइक बंद है, बाइक जगह पर खड़ी है, लेकिन क्लच दबाते उस समय आवाज आता है ना। तो ये आवाज आता है, क्यों आवाज आता है? जो क्लच केबल है वो आपका जाम हो गया, खराब हो गया, उसको रिप्लेस करना पड़ेगा। ये छोटी बात है, माइनर बात है। इसमें तेल डालने की कोशिश ना करिए। कोई लोग सुझाव दे सकते हैं कि तेल डालो, क्लच को फ्री प्ले करो, ऐसे नहीं करना है। और एक बात, क्लच हमेशा फ्री प्ले होना चाहिए। जैसे आप लोगों को मैं बताना चाहता हूँ, ये फ्री प्ले होना चाहिए। जैसे पीछे की ओर भी, जहाँ पे हम लोग क्लच अगर अपनी ओर ओढ़ते उस समय उसका जो एंडिंग पॉइंट है, दूसरा पॉइंट, वहाँ पे भी आपको ऑयलिंग यानी लुब्रिकेट करना पड़ेगा। एंडिंग पॉइंट को लुब्रिकेट करना है, ये पॉइंट पर आप ग्रीस लगाओगे चलेगा, लेकिन केबल के अंदर कभी भी ऑयल नहीं डालना है। ऑयल डालोगे तो जल्दी खराब हो जाएगा, जल्दी जाम हो जाएगा। एक्चुअली आपका क्या हो गया है, जो तार बीच में होते, केबल के बीच की तार होते हैं, वो ऊपर नीचे सही मात्रा में नहीं होती, वो कहीं ना कहीं टच होती, जाम हो गई पुरानी होने की वजह से, इसके लिए आवाज़ आ रहा है। तो कोई बड़ा इश्यू नहीं है, आपको रिप्लेस करना पड़ेगा। इस प्रकार की छोटी बात लेकिन बड़े काम की बात मैंने सोचा वीडियो के माध्यम से आपको बताने की कोशिश करी। आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक करें, अपने दोस्तों मित्रों के साथ शेयर करें। अभी तो आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया रहेगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। आपने मेरा वीडियो देखा, जय हिंद।